कैसी हैं आप सब। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आज हम बनाएंगे पोटैटो क्रंच रोल। इसके लिए ये तकरीबन 4 अदद आलू मैंने लिए हैं, ये क्रश कर लिए हैं। बेसन 2 खाने के चम्मच, प्याज 1 अदद छोटी, हरी मिर्च 2 अदद, अंडे 2 अदद, 1 अदद नूडल्स, और ये वो है जो नूडल्स के अंदर मसाला होता है, नमक हस्बे जायका। आइए फिर स्टार्ट करते हैं। नमक और कम ज़्यादा कर सकती हैं। शुरू कर दिए।